हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्सल है ये मेरे लिए, क्योंकि जो एक यूट्यूबर का बिगिनर का सपना रहता है एक एक्शन कैमरा, वो आज मेरा आ चुका है। सो जैसे कि आपने थंबनेल देखा ही होगा, सो आपको पता चल गया होगा एक्शन कैमरा कौन सा है। सो चलो इसकी अनबॉक्सिंग कर देते हैं। इसमें क्या मुझे मतलब क्या फीचर्स मिले हैं क्या नहीं, वो सब हम लोग इसमें अब देखते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। सो लेट्स स्टार्ट द अनबॉक्सिंग। सो गाइस, ये रहा मेरा एक्शन कैम जो फाइनली आज मैंने ले लिया। सो ये है HG6 लेजेंड, जो HG कैम की तरफ से आता है। HG6 लेजेंड इसका नेम है। सो वैसे हमारा चैनल टेक अनबॉक्सिंग का नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने लिया है, इसलिए आपको जस्ट इसका अनबॉक्सिंग वीडियो देना चाहता था। सो लेट्स मेक अ क्विक अनबॉक्सिंग। सो यहाँ पे कुछ इसके फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि 30 मीटर वाटर रेजिस्टेंस, 2 स्क्रीन्स फ्रंट एंड बैक, गायरो स्टेबलाइजेशन, 4K वीडियोस एट 24 FPS हाई डेफिनेशन, और इट ऑल्सो सपोर्ट्स वाईफाई। इसके साथ यहाँ पे इस साइड को कुछ माउंट्स के फोटोज दिए गए हैं जो इसके साथ हमें मिलेंगे। ये बैक साइड में कई फीचर्स, सो काफ़ी स्पेसिफिकेशंस है, जैसे कि इमेज सेंसर ऑफ 16 मेगापिक्सल पैनासोनिक, लेंस 166 डिग्री वाइड एंगल लेंस, रेजोल्यूशन भी काफ़ी ज़्यादा है इसे, फॉर्मेट इमेज JPG, वीडियो MOV, MP4, बैटरी इसकी 1000 mAh रिमूवेबल है, और ये सबसे बेस्ट पार्ट 128 GB SD कार्ड सपोर्ट करता है। इसके साथ मिनी USB एक्सटर्नल माइक, HG कैम रिमोट कंट्रोल, ये सब ऑप्शनल चीज़ें हैं, सो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। और सब ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ XP और लेटर मैक्स OS, सो ये भी कुछ बेसिक चीज़ें हैं। तो चलिए इसे बाहर निकालते हैं हम लोग। यहाँ पे HG कैम की ब्रांडिंग। ओहो, बॉक्स की बिल्ड का क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी दी है। और ये आ गया हमारा कैमरा बाहर। वाव, एक ही शब्द कहूँगा, वाव। सो गाइस, इसका हाथ में लेते ही पता चलता है यार ब्रांड किसे कहते हैं। सो आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह है हमारा HG6 लेजेंड। सो काफ़ी अच्छा है, वेट अच्छा है इसका। सो ये से एक माउंट दिया गया है ऑलरेडी, और ये इसका वाटरप्रूफिंग केस। सो स्टार्ट करके देखते हैं चालू है, मतलब मुझे भी पता नहीं बैटरी चार्ज है या नहीं। लेट्स ट्राई। शायद बैटरी डाउन है। नहीं, चालू है। सो यहाँ पे हमारा कैमरा हो चुका है ऑन। सो गाइस, इसकी काफ़ी अच्छी क्लैरिटी है। सो मैं इसे ऑफ कर देता हूँ वापस। सो कैमरा रखते हैं साइड। लेट्स चेक व्हाट्स इन द बॉक्स एल्स।
काफ़ी सारे माउंट्स दिए गए हैं, जैसे कि ये अपना हेलमेट माउंट है। तो ये एक हेलमेट माउंट, ये कुछ 3mm स्टिक्स दिए गए हैं। ये उसकी चार्जिंग केबल काफ़ी लंबी है। ये एक ट्राइपॉड होल्डर है कैमरा के लिए, मतलब आप सेल्फी स्टिक या ट्राइपॉड पे जब कैमरा इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये माउंट यूज़ कर सकते हैं। ये बाइक का हैंडल माउंट है और कुछ बेसिक माउंट्स। उसके साथ ये भी एक हेलमेट के लिए यूज़ किया जाने वाला स्क्रू माउंट है। ये सेम स्क्रू माउंट है, जस्ट इसकी ये वाली लेंथ ज़्यादा है। और एक स्क्रू माउंट। और क्या है बॉक्स में? ये कुछ इम्पोर्टेंट है। गाइज, ये एक वाटरप्रूफ केस का बैक साइड का ग्लास है। मतलब अगर जैसे कि आप देख सकते हैं, ये वाला वाटरप्रूफ ग्लास है, ये टच स्क्रीन नहीं है। और अगर आप अंडर वाटर टच स्क्रीन यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए कंपनी ने ये अंडर वाटर टच स्क्रीन वाला वाटरप्रूफिंग का ग्लास दिया है। ये काफ़ी फ़ायदे की चीज़ है। आगे देखते हैं, ये और कुछ हेलमेट माउंट्स एक्स्ट्रा वाले। ये मूवेबल हेलमेट माउंट है, ये भी कई बार काम आता है। ये एक क्लॉथ दिया गया है, ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये कैप दिया गया है, लेंस कैप है, ये लेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं आप। और लास्ट में ये मैनुअल बुक, इसका मुझे यूज़ होने वाला है। इसमें काफ़ी जानकारी दी गई है अलग लैंग्वेजेस में, मतलब इंग्लिश और शायद चाइनीज़ है। सिर्फ 3 लैंग्वेजेस में इसमें सब डिटेल्स दिया गया है। ये हम बाद में देखेंगे। गाइस, बक्सा हो चुका है खाली, इतनी सारी चीज़ें दी गई है इसके साथ। ये अब इसमें रख देता हूँ वापस। अब आते हैं वापस कैमरे की तरफ। ये रहा हमारा कैमरा। इससे कुछ यहाँ पे एक स्विच दिया गया है, हम इसे ओपन कर देते हैं। ये खुल गया सिम। ये रहा हमारा HG6 Legend। यहाँ पे गाइस पावर ऑन ऑफ का बटन दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर ऑन ऑफ का बटन। ये एक सेटिंग्स का बटन है। यहाँ ऊपर शूट मोड का मतलब क्लिक का बटन दिया गया है। फ्रंट साइड में यहाँ पे हमारी लेंस, ये एक मिनी स्क्रीन और ये मेन स्क्रीन दिया गया है। इसे वापस करते हैं ऑन। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी, मतलब अभी आपको मैं इसके कुछ फीचर्स दिखा देता हूँ। गाइस, यहाँ पे अभी ये वीडियो मोड पे है। ये नीचे से ऊपर स्लाइड किया तो यहाँ पे कई अलग मोड्स आ रहे हैं, जैसे वीडियो लैप्स मतलब हमारा टाइम लैप्स, स्लो रिकॉर्ड, स्लो मोशन, ये स्टिल मतलब फ़ोटो क्लिक करना हो तो, फ़ोटो लैप्स मतलब फ़ोटो के फास्ट फ़ोटोज़ कह सकते हैं हम। बर्स्ट मोड में हम कई सारे फ़ोटोज़ एट ए टाइम शूट कर सकते हैं।
वीडियो प्लस फोटो मतलब वीडियो के साथ फोटो निकाल सकते हैं। कार मोड मतलब जो हमारा डैश कैम होता है उसका ये काम करता है। और अंडर वाटर मतलब अंडर वाटर के कुछ अलग इफेक्ट्स रहते हैं, सो वो उसमें काम करता है। सो ये हो गया उसके कुछ कैमरा मोड्स। यहाँ पे है सेटिंग में यहाँ पे रिजोल्यूशन है, सो 4K at 24 FPS, 2K at 30 FPS, 180p at 60 FPS, 180p 50, 30 FPS, 30 FPS 4.3, 30 FPS सुपर। सो ये काफ़ी सारे रिजोल्यूशंस दिए गए हैं, सो ये काफ़ी हेल्पफुल है। लूप रिकॉर्डिंग भी दी गई है। FOV मतलब ये इसमें हम लेंस के एडजस्टमेंट कर सकते हैं। जो अभी मेरी वाइड पे है, हम मिडल, नैरो, ये 3 ऑप्शंस दिए गए हैं। लो लाइट मोड ऑन ऑफ कर सकते हैं। WDR मोड दिया गया है। गायरो सेंसर यूज़ कर सकते हैं। सो ये अभी ऑफ है, हम इसे लो हाई किसी पर भी रख सकते हैं। ऑडियो का ऑप्शन दिया गया है ऑन ऑफ के लिए। वॉल्यूम का ऑप्शन, टाइम स्टैम्प, वीडियो फाइल फॉर्मेट दिया गया है, बिट रेट दिया गया है, डबल फाइल का दिया गया है, शार्पनेस, वाइट बैलेंस, कलर, EV, मीटरिंग, और ये लास्ट का डिस्टोरेशन करेक्शन। सो ऐसी कई चीज़ें हैं। सेटिंग्स में लैंग्वेज सेटिंग, डेट, टाइम, फॉर्मेट ऑफ मेमोरी कार्ड, गिम्बल कंट्रोल, FPV, TV मोड, फास्ट रिकॉर्ड, क्विक कैप्चर, फ्रंट डिस्प्ले, ऑटो पावर ऑफ, कीपैड टोन, लाइट सेट, स्क्रीन सेवर, फ्रीक्वेंसी, रोटेट, लोगो, वाटरमार्क, वाईफाई, पावर ऑन मोड, डिफ़ॉल्ट सेटिंग, वर्जन, ऐसी कई सारी चीज़ें, बहुत सारी सेटिंग्स दी गई है इसे। सो एक इसका ये अच्छा पार्ट है। सो अभी मैं इसके कुछ फुटेजेस दिखा देता हूँ आपको।